हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज़ करते हैं Realme C85 5G का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में दोस्तों किसी भी नंबर पे रिंगटोन सेट करना चाहते हैं, आप चाहें तो सभी नंबर पे अलग अलग रिंगटोन सेट कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें आपको बताएंगे। किसी स्पेशल रिंगटोन को किसी एक नंबर पर लगाना चाहते हैं तो भी लगा सकते हैं। तो आप अपना फ़ोन डायलर ओपन करिए, लेफ्ट साइड सबसे ऊपर कॉर्नर में थ्री लाइन है, थ्री लाइन पर क्लिक करिए। यहाँ पर मिल जाएगा आपको सेटिंग का ऑप्शन। ऊपर आपको सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस शो होता है। अभी यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद एक कॉन्टैक्ट रिंगटोन नाम से ऑप्शन है, नीचे देख सकते हैं। आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे मिलता है ऐड कॉन्टैक्ट रिंगटोन का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करिए। सारे नंबर आपको दिखाई देते हैं। जिस भी नंबर को आपको रिंगटोन लगाना है, जिस भी नंबर पे आपको उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर क्लासिक है, फिर नेचर है, फिर सबसे नीचे ऑन दिस डिवाइस है। तो ऑन दिस डिवाइस पे नीचे क्लिक करेंगे तो जो रिंगटोन आपने डाउनलोड किया MP3 में वो यहाँ पे दिखाई देगा। आप उस पर क्लिक कर देंगे तो वो रिंगटोन आपके फ़ोन में सेट हो जाएगा। ये देख सकते हैं इस नंबर पे ये रिंगटोन सेट हो गया और सभी नंबर पे जो हमने लगाया है फ़ोन के सेटिंग से वो रिंगटोन बजेगा। इस नंबर पे ये वाला बजेगा। इस तरीके से आप सभी नंबर पे अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हैं।